अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, दिस इज़ सुबैरा हशीम। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आज का व्लॉग बहुत ही ज़्यादा मज़े का होने वाला है और मैं तो बहुत एक्साइटेड थी क्योंकि मैं जा रही थी बॉनफायर पे और मैं अपने स्टूडेंट से काफ़ी टाइम बाद मिलने वाली थी। तो मैंने पूरा व्लॉग रिकॉर्ड किया है, आप लोगों ने वीडियो एंड तक देखनी है ताकि आप लोग भी इंजॉय कर सकें। टाइटल और थंबनेल से आपको पता चल ही गया होगा कि हम कहाँ जाने वाले हैं। अगर नहीं भी पता चला तो आपको आगे आने वाली वीडियोस को देख के पता चल जाएगा। सो तैयारी फुल ऑन है और दिस इज़ द आउटफिट आई एम गोइंग टू वेयर। ये बहुत ही प्यारी सी शर्ट है, साथ में इसके ट्राउज़र है और ये इसकी पेयरिंग है। अगर आपको अभी आउटफिट समझ नहीं आ रहा तो होल्ड ऑन, आगे आने वाली वीडियोस में आपको पता चल। तो मैं सबसे काफ़ी टाइम बाद मिल रही थी तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, तो मैंने कहा जल्दी जल्दी रेडी होते हैं और निकलते हैं। और बस यहाँ पे मैं रेडी भी हो गई थी एंड दिस इज़ हाउ द फाइनल लुक टर्न्ड आउट। आई एम ऑल सेट एंड रेडी टू गो और बस आई एम वेटिंग फॉर माई फ्रेंड। वो आ रही है, मुझे पिक करेगी और हम जाएंगे और फिर आपको दिखाएंगे कि आगे क्या होगा। एंड आई एम लविंग माई लुक, स्पेशली द आउटफिट 10 on 10। और यहाँ पे हम पहुँच चुके थे और जितने हम एक्साइटेड थे उससे कहीं ज़्यादा हमारे स्टूडेंट एक्साइटेड थे हमसे मिलने के लिए और हमने पूरा फंक्शन बहुत इंजॉय किया और बहुत मज़ा आया। क्या याद है? छोटी छोटी एफर्ट हमें बहुत ज़्यादा एक्साइटेड कर रही थी और बहुत हम खुश हो रहे थे देख के कि इन्होंने हमें अभी भी याद रखा हुआ है। तो वो सब देख के हमें बहुत मज़ा आ रहा था और यहाँ पे काफ़ी सारे स्टॉल्स लगे हुए थे क्योंकि बॉनफायर का फंक्शन था और पूरा टाइम इतना कुछ हो रहा था कि मुझे व्लॉग का ध्यान ही नहीं रह रहा था। तो जो मैं रिकॉर्ड कर सकी वो मैंने किया है और आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और जब तो अपनी फ्रेंड्स के साथ जाके ये सब हमारे लिए गजरे लेकर आए और हमें खुद अपने हाथों से पहनाए तो वो तो बहुत ही अच्छा लगा, बहुत क्यूट मोमेंट था। कैसे हो? मैं जैसा था वैसे ही, मैं भी वैसी ही हूँ। पार्टिसिपेट कर रहा है इधर बैडमिंटन, जबरदस्त, बेस्ट ऑफ लक। आप भी कर रहे हो? वेरी नाइस। और यहाँ पे इनकी नॉन स्टॉप गॉसिप शुरू हो गई थी। पता नहीं कौन कौन सी बातें इकट्ठे करके इन्होंने रखी हुई थी जो इन्होंने हमसे करनी थी। ये पूरा टाइम पूरा ग्रुप ऐसे ही बैठा रहा है और नॉन स्टॉप हमारी बातें चलती रही। के साथ भी हम बनाएंगे फिंगर वाला। ओके। वैसे आपने व्लॉग डाल दे। बात सुनना। क्या कह रही हो? मैंने आपके साथ हम वाला फ्रेंड करवाना है। ओके डन, अभी करते हैं, यहीं पे करते हैं। भैया अल्लाह का वास्ता हम महीने बाद मिले, हमें तो बात करने ट्राई करना।
अच्छा एक मिनट इसको पकड़ो बेटा। हमारी उम्र तक पहुंचोगे तो बड़े खराब होगा। सुबेरा मैंने आपके साथ निकलना है। बच्चों क्या कर रहे हो? हम इसको खा रहे हैं। से हाय। हेलो गाइस, हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और ढेर सारा प्यार दें। बाय। तो शुरू किसने की थी? हमने जलसा लगाएंगे पूरा रेडी लेके आ रहे हैं आप। मोमबत्ती की भूख लगी है तो खाना खाओ। हमने क्या बिगाड़ा है? हमने क्या खाना है? कह रही है बहुत भाई पीछे भूत खाएंगे, गुरिल्ला खाएंगे। 3, 2, 1 मिस, आप इस ड्रेस के साथ कौन सा ब्रेसलेट आपके साथ अच्छा लगता है? आप थोड़ा बताएं। ब्रेसलेट किस तरह सा? मैं वॉच ऑलरेडी पहन के आई हूँ। एक हाथ में वॉच है, एक में ये। अब मैं उसके ऊपर क्या पहनूं? हमने ड्रेस का ब्रेसलेट ले हमें कुछ देना है। मिस सरोमा, आप आओ तो ब्रेसलेट लेके अच्छा लगता है। ब्रेसलेट अच्छा लगता है। कोई भी भूल गई? मिस, आपने हमारी टीचर बनना था। बनना था का क्या मतलब है? मैं हूँ। Subscribe to Super Dubby, Miss Subera. Mira, Boys and girls, please keep a distance. जाके वीडियो ब्लॉग नहीं करा। गानों के पास नहीं हम एक ही खाएंगे। बॉनफायर का फंक्शन यहाँ पे बिल्कुल ख़त्म होने वाला है। हमने बहुत इंजॉय किया, बहुत मज़ा किया और यहाँ पे बस हम खा पी रहे थे थोड़ा सा।
और यहाँ पे फंक्शन बिल्कुल ख़त्म हो गया था और हम घर आ गए थे और हमने बहुत इंजॉय किया, बहुत मज़ा किया। आई होप आप लोगों ने भी बहुत इंजॉय किया हो। तो यही था मेरा आज का व्लॉग, यही था मेरा बॉनफायर का व्लॉग। अगर आप लोगों को अच्छा लगा है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। डू फॉलो मी ऑन इंस्टा एंड टिकटॉक एंड इफ़ यू लाइक दिस व्लॉग, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। आई विल मीट यू गाइज इन अनदर वन। अल्लाह हाफिज़।